करे तो करे क्या, बोले तो बोले क्या। साले पढ़ने के लिए तो पीछे नहीं था, वो बूंदी खाने के लिए आगे जाता तुम्हें। जी मेरे को खांसी की बीमारी थी इसीलिए स्कूल नहीं आ रहा था। आ गया तो ठीक है, चल अंदर। तो बच्चों 26 जनवरी के अवसर पर रुपेश हमको एक गीत सुनाना चाहता है। बेटा रुपेश क्या सुनाना चाहते हो? किरीश के सुने का गाना। ना लाट किरीश का गाना सुनाया, कुछ अच्छा से सुना ना। नन्ना मुन्ना राय हूँ, देश की सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग बच्चे जय हिंद। गुरुजी लड्डू कट्टा दे इंदिया कुकुल्ला चरा जाता। रुको बच्चों, इसको लड्डू देके भगवा देता हूँ।